सकता हूँ, एक दूसरा चीज़ आता है। ठीक गाइस, मेरा वीडियो में मैंने मेरा वाइफ के लिए ऑर्डर किया है, जो पैंडी जो है मेरे लिए देख सकते हैं गाइस। ये है एडिडास का गाइस। इसके अंदर आप लोगों को दिखाता हूँ गाइस क्या है, बने रहे मेरा वीडियो में गाइस। ये मैंने ऑर्डर किया है, इसके यहाँ पर सब कुछ है गाइस। जाके ऑर्डर कर सकते हैं गाइस। ये शूज़ है, इसके अंदर है गाइस। मैं आप लोगों को दिखाता हूँ, इसका ये रेडियम कलर होगा नाइट में। मैं ये भी करके दिखाता हूँ, मैं आप लोगों को साइड कर सकूँ। कुछ नहीं दिख रहा है। थैंक यू वेरी मच गाइस। अल्ट्रा बूस्ट है, ये बूस्ट है बस। ये तो जूता है गाइस, ऑर्डर किया है फुटलॉकर से। थैंक यू गाइस, सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो लेके आते रहूँगा गाइस अनबॉक्सिंग का। थैंक यू। सब्सक्राइब माई चैनल विजय दोस्त को सब्सक्राइब कीजिए।